हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ऑल। आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आऊँ यह है डॉली खन्ना जी के पास क्या रेन इंडस्ट्रीज के शेयर्स अभी भी हैं। तो क्वेश्चन है, क्या रेन इंडस्ट्रीज के शेयर्स डॉली खन्ना जी के पास अभी भी हैं? तो अब आप सोच रहे होंगे रेन इंडस्ट्रीज एक स्मॉल कैप का स्टॉक था जिसने मल्टी बैगर रिटर्न दिए थे, लेकिन पिछले एक साल में उसमें जबरदस्त गिरावट देखने को मिली, बहुत सारे कंसर्न्स जो चल रहे थे उसकी वजह से। तो अब आप सोच रहे हैं भाई इतने गिरावट के दौर में ये बड़े बड़े इन्वेस्टर्स, डॉली खन्ना जी जैसे इन्वेस्टर्स, वो निकलते हैं या नहीं है। तो आज इसकी लेटेस्ट शेयर होल्डिंग रिपोर्ट आई है, तो उस रिपोर्ट के बेसिस पे हम देखते हैं कि क्या डॉली खन्ना जी के पास अभी भी शेयर्स हैं, रेन इंडस्ट्रीज के हैं तो कितने हैं, उन सब के बारे में जानते हैं इस छोटे से वीडियो में। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। तो ये देखिए, रेन इंडस्ट्रीज के बारे में अगर मैं दिखाऊँ आपको तो ये स्टॉक जबरदस्त तरीके से उछला था, और अगर आप देखो कि ये ऑलमोस्ट 500 रुपीज का हाई टच किया था। लेकिन अब आपसे ऐसे स्टॉक्स भी होते हैं, मल्टी बैगर रिटर्न्स दिए थे, लेकिन 8 जनवरी के बाद लगातार गिरता गिरता ये स्टॉक 120 के लेवल पे आ चुका है, मतलब बहुत नीचे गिर चुका है, 120 के लेवल पे आ चुका है। और आने वाले टाइम पे इसका जो लॉन्ग टर्म सपोर्ट है वो 20-22 रुपए के रेंज में, क्या पता है इन लेवल्स पे भी आ जाए शेयर कभी भी। तो कोई मतलब ऐसा नहीं है कि कोई कह नहीं सकता कि इन लेवल्स पे भी आ सकता है, जिस हिसाब से इसमें डे टू डे गिरावट चलती जा रही है। तो आप ये देखिए रेन इंडस्ट्रीज, आप तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न क्या है रेन इंडस्ट्रीज का। तो अगर आप रेन इंडस्ट्रीज के शेयर होल्डिंग पैटर्न की देखें तो 41% प्रोमोटर की होल्डिंग है, पब्लिक की जो होल्डिंग है वो 58.90% है। और इस पब्लिक की शेयर होल्डिंग पैटर्न में अगर आप देखोगे डॉली खन्ना जी का क्या शेयर है, मैंने पब्लिक की यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न देखी है, जिसमें पेब्राई इन्वेस्टमेंट फंड का अच्छा खासा शेयर है 16.09%, एक फंड का है। उसके बाद पेब्राई इन्वेस्टमेंट फंड का दूसरा दो फंड्स और है जिनके इसमें इन्वेस्टमेंट है 4.38% एंड 3.79%। अगर आप देखोगे डॉली खन्ना जी, तो डॉली खन्ना इंडिविजुअल शेयर कैपिटल जिनकी 2 लाख से ऊपर है उन शेयर होल्डर्स में से आती है। तो डॉली खन्ना जी का अभी भी उनके पास है, आप खुद देखिए कितने शेयर्स हैं, 89,51,000, मतलब कि ऑलमोस्ट 90 लाख के अराउंड के शेयर्स हैं। 89,51,872 टोटल शेयर्स हैं। आप खुद देखिए 89,51,872 शेयर, जो कि बनता है 2.66% ओवरऑल शेयर होल्डिंग का। तो बहुत बढ़िया अमाउंट, बहुत बड़े अमाउंट में इनके पास अभी भी शेयर्स अवेलेबल हैं। इतना गिरने के बाद भी शेयर्स जो है बहुत जबरदस्त तरीके से गिरावट देखने को मिली है, और उसके बावजूद भी इतने शेयर्स अभी भी अवेलेबल है। रेन इंडस्ट्रीज अगर आप देखोगे तो बहुत जबरदस्त गिरावट देखने को मिली है, और डेट बहुत बढ़ गया है। जो उधार है वो 7,333 करोड़ का जो बिल्कुल घाटे में चली गई है कंपनी, सेल्स ग्रोथ नेगेटिव में चली गई है, सब कुछ बिल्कुल बुरा हो रहा था रेन इंडस्ट्रीज में अभी कुछ टाइम पहले। प्रॉफिट में भी जो नुकसान, यहाँ पे प्रॉफिट में भी कमी आई थी। ओवरऑल अगर आप देखो पिछले क्वार्टर्स का अगर प्रॉफिट देखा जाए तो प्रॉफिट में भी काफी कमी आई थी। आप खुद देखिए, ये सितंबर क्वार्टर में 281 करोड़ का कुल प्रॉफिट, 175 करोड़ का प्रॉफिट शो किया, उससे पहले 295 करोड़ था। तो इस प्रॉफिट में कमी की वजह डायरेक्टली असर जो है रेन इंडस्ट्रीज की प्राइस पे देखिए, आप देखिए कैसे रेंगने लगा ये शेयर। तो हर मल्टी बैगर स्टॉक एक टाइम पे देखिए बुरा फेज आता है, और इसके लिए तो काफी बुरा फेज है और इन लेवल्स पे चला गया। मतलब 500 का शेयर आपको 100 रुपए के अराउंड में मिलने लग गया है, मतलब 1/5 जिसने 1 लाख इन्वेस्ट किए थे तो उसके 20,000 पर 22,000 रह चुके होते हैं शेयर में अभी तक, अगर वो होल्डिंग बनाए रखता तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो समझ में आएगा। लेकिन डॉली खन्ना जी के बारे में जो मैंने आपको बताया, उन्होंने कितनी शेयर होल्डिंग है अभी रेन इंडस्ट्रीज में। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।